क्या है ये? गॉड है ये? गॉड है? बच्चे ये क्या है? पक्षी है जानवर? क्या है ये? जानवर है बच्चे। और ये पक्षी कौन सा पक्षी है? कौन सा पक्षी है ये? कौवा है ये? क्या है ये? ध्यान से देखो। और ये बच्चे हाँ ये है गॉड। ये गॉड नहीं थी बच्चे, गॉड ये है। ठीक है, ये क्या है? गॉड। ये जानवर है पक्षी? जानवर। वेरी गुड। ऐसे मैं आपको कुछ और दिखाऊंगी टॉयज। चलो ये बताओ। कौवे उड़ते हैं चलते जमीन पे? चलते ही ये उड़ते हैं बच्चे। ये कौवा ये पक्षी है। ये क्या है? उड़ता है। और ये क्या है? ये पैरेट। पैरेट उड़ता है या चलता है? वेरी गुड। और ये क्या है? ये बिल्ली। बिल्ली चलती है या उड़ती है? हाँ जी। इसके 4 लेग्स होते हैं या पंख होते हैं? 4 लेग्स होते हैं। ये क्या है बच्चे? डोंकी। वेरी गुड। क्या है ये? ये पक्षी है या जानवर? जानवर। जानवर के हैं? हाँ जी, क्योंकि इसके 4 लेग्स होते हैं बच्चे। ये क्या है बच्चे? रैबिट। ये क्या है? जानवर या पक्षी? वेरी गुड। अब मैं आपसे पूछूंगी, ठीक है बच्चे? हाँ जी, मैं आप बताएगा इनमें से जानवर कौन सा है? सुंदर नो बच्चे। वेरी गुड। क्लैप हो जाए प्रयाग के लिए। हाँ जी, आपसे पूछिए। 1 मिनट। आप बताओ इनमें से पक्षी कौन से बचे? मुझे तो आप नहीं बताओ। कौन सा है? कौन सा पक्षी है? कौन सा पक्षी बचे? कौवा। हाँ जी, नेक्स्ट। हाँ जी, निशांत बताएगा इनमें से जानवर कौन से हैं? वेरी गुड। निशांत के लिए क्लैप होता है पहले। आप ही पूछिए। नेक्स्ट। हाँ जी, आप इनमें से पक्षी बताओ। गुंजन बताएगी। वेरी गुड।